दोस्तों गुड मॉर्निंग। मेरा नाम मदन है और मैं हरिद्वार से बिलोंग करता हूँ। और हम पूरे हिंदुस्तान में हम वैदिक को प्रमोट कर रहे हैं। तो ये वैदिक का मैंने अपने प्रोडक्ट मैंने अपनी भाभी जी को दिया है गांव में। तो आगे अब अगली आवाज़ हम अपनी भाभी से जानकारी लेना चाहते हैं कि 1.5 महीना पहले मैं अपनी भाभी जी को ये किट दे के गया था वैदिक 9। तो आगे अगली आवाज़ हमारी भाभी जी आगे आप बताओ आपको क्या क्या दिक्कत थी। मेरो बीपी उख रहा हो। बीपी उखड़ के और फिर मैं सीना में थप्पड़ मार के चली जावे लेकर के मेरा को। मतलब आपको पहले बीपी की दिक्कत थी कि बीपी हाँ मतलब उखड़ता। हाँ बीपी मतलब लो और कम ज्यादा होता था। हाँ। और आगे आप बोलते हो कि बस सीना में मेरे दर्द था। दर्द था। तो अब मैं भाभी जी आपसे जानकारी लेना चाहता हूँ, आपको कितना आराम लगा? 1.5 महीने हो गए आपको यूज डेढ़ करके। महीना है मुझको। वैसा आराम बहुत है मुझको। कितना मतलब फर्क है? मतलब इतना इतना आपको फर्क है कि मैं अब बिल्कुल ही ठीक हूँ। वैसे जा समय पर ठीक हो गई। इस टाइम मतलब आपको हाँ फायदा हुआ 1.5 महीने में। डेढ़ तो महीना में भाभी जी मैं फायदा है। आगे लोगों को क्या मैसेज देना चाहती हूँ? मतलब लोगों को कि भाई ये खानी चाहिए या नहीं खानी चाहिए? अब भैया इनकी मर्जी है, कोई खाए चाहे ना खाए। मतलब मुझे तो आराम लगा है। मुझे आराम लगा है।